दोस्तों, यह बैल बहुत शक्तिशाली और मेहनती है, लेकिन गांव के लोग इसे पागल समझते हैं और इसका मजाक उड़ाते हैं। लेकिन वह हर चीज को गौर से देखता और समझता है। एक दिन गांव में भारी अकाल पड़ जाता है। गांव में सूखा पड़ जाता है। वही पागल बैल गांव को सूखे और अकाल से बचाने का उपाय सोचता है। यह बैल एक खेत में जाता है और जमीन खोदने लगता है। बैल अपनी पूरी ताकत लगा देता है और जमीन को फाड़ देता है। अचानक जमीन से पानी बाहर आने लगता है। यह देखकर सब लोग खुश हो जाते हैं। जिस बैल को लोग पागल समझ रहे थे, उसी को अब सम्मानित करते हैं और उसकी तारीफ करते हैं। कुछ सप्ताह बाद पूरा गांव हरा भरा हो जाता है। ये क्या आपने इस जीनियस बैल के लिए एक लाइक नहीं किया?